अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू बर्ड्स हाउस। मेरा नाम है उस्मान अली। एक बार फिर से प्यारे प्यारे परिंदों के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज मैं मौजूद हूँ बर्ड शॉप पर, जिसकी लोकेशन है PWD इस्लामाबाद। माशाल्लाह हमेशा की तरह खूबसूरत खूबसूरत और खूबसूरत तरीन परिंदे इनकी शॉप पर मौजूद होते हैं। आप देख सकते हैं माशाल्लाह कॉकाटू, ग्रे और मकाओ, काफ़ी वैरायटी इनके पास मौजूद है जो कि हैंड टेम्ड है। इसके अलावा जो वाइल्ड है, ब्रीडर है, उनके भी काफी पीसेज इनके पास मौजूद है। व्यूअर्स, कोई भी टाइम जाए किए बगैर आगे बढ़ते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं कि इनके पास कौन कौन से बर्ड्स मौजूद हैं और ये इनकी क्या क्या डिमांड कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम एहतिशाम भाई। वालेकुम सलाम। एहतिशाम भाई कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह जी, हमेशा की तरह रौनकें आपने लगाई हुई हैं। नया से नया परिंदा आप लाते हैं बिल्कुल ऐसे ही। और व्यूअर्स का शौक और हमारा शौक, सबके शौक में इजाफा करते हैं। ऐसे ही। तो माशाल्लाह जी, आज काफ़ी वैरायटी आपके पास देखने को मिल रही है। काफ़ी वैरायटी है जो कि हैंड टेम है। सबसे पहले तो बिल्कुल यहाँ ऐसे से ही। स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल ये ग्रे जो आपने रखा हुआ है माशाल्लाह। सर जी, ये ग्रे का मेल है। ठीक है। और एक जो है इसकी मैक्सिमम 4 साल का मेल है, फुली टेम और टॉकिंग में, जीरो बाइट में है। ठीक ये है। मिल जाएगा 1,30,000 रुपये का पीस। 1,30,000 रुपये का मिल जाएगा जी। 4 साल का मेल है, टॉकिंग में है, टेम भी है और इसके पर पूरे हैं। पर पूरे हैं। पर इसके भी पूरे हैं। एक ये और भी है। माशाल्लाह जी एक और ग्रे। ये भी सर जी, इस पर डाउट है, ये कंफर्म नहीं कह सकता मेल है या फीमेल है। ठीक है इसका जी। भी डीएनए करवाऊंगा। ये भी आया थोड़ी देर पहले ही। ठीक है। इसकी जो एज है मैक्सिमम 2.5 से 3 साल का पीस है। ये भी प्रॉपर टेम और टॉकिंग में है। ये भी पीस आपको 1,30,000 में दे दूंगा, लेकिन डीएनए में फीमेल आ गई तो बट फिर वो रेट नहीं होगा इसका। ठीक हो गया। अगर डीएनए में फीमेल आ गई तो 1,30,000 नहीं होगा, इससे ज्यादा रेट होगा या सर कम ये होगा? 150 से कम नहीं होगी। 1,50,000 रुपये का होगा अगर ये फीमेल है, और अगर मेल है तो 1,30,000 रुपये का। ये फाइनल रेट है या इसमें गुंजाइश करेंगे? हो जाएगा। फीमेल में गुंजाइश। हो जाएगा तो मेल में नहीं होगा। मेल का फाइनल है 1,30,000। ठीक हो गया जी। मेल का फाइनल है 1,30,000। अगर फीमेल निकलती है तो फिर उसमें कोई गुंजाइश हो जाएगी। और माशाल्लाह जी, इसके साथ आपने एक खूबसूरत काकाटू रखा हुआ है। बिल्कुल सर, ये ट्राइट्रोन काकाटू का मेल है। एज जो है 6 से 7 साल का पीस है। फुली टेम, फुली टॉकिंग में, फुल परों में, जीरो बाइट है। ये मिल जाएगा 3,30,000 रुपये का। 3,30,000 रुपये का मिलेगा जी काकाटू। माशाल्लाह माशाल्लाह जी, फुल टेम्ड है, जीरो बाइट है। और माशाल्लाह आप इसका जो क्रस्ट इसको कहते हैं जो सर ये पे होता है, क्रस्ट। क्रस्ट, माशाल्लाह जी खूबसूरत क्रस्ट है। इसी के साथ एक और काकाटू है जी, माशाल्लाह खूबसूरत पीस। ये बताएं काकाटू में सर जी, इसको क्या ये कहते हैं? अमरेला काकाटू का बच्चा है। एज जो है 2 साल का है, जीरो बाइट है, प्रॉपर टेम है, प्रॉपर टॉकिंग में है। और ये मिल जाएगा 3,50,000 रुपये का पीस। 3,50,000 रुपये का मिलेगा। 2 साल इसकी एज है। और माशाल्लाह जी माशाल्लाह, आप इसकी एक्टिविटी देखें, काफ़ी हेल्दी एक्टिव है। और इसको अभी आप सिखाएंगे, बातें बातें वगैरह करता है ये ये काकाटू? अभी शुरू हुआ है टॉकिंग करना, लेकिन इसके अलावा मजीद भी और सीखेगा, बातें आप सिखाएंगे तो। और प्रॉपर टेम है, जीरो बाइट है, बच्चों के साथ बहुत अच्छा है। बच्चों के साथ मतलब कि प्रॉपर डांस वगैरह करता है। अच्छा एहतिशाम भी, काकाटू में जो मैंने देखा है ज़्यादा जो इसमें चीज़ होती है कि डांस बड़ा अच्छा हाँ, करते हैं। डांस बहुत अच्छा करते हैं म्यूजिक पे और मस्ती। और ये ज्यादा लोग इसलिए इसको पसंद करते हैं, इसका जो क्रस्ट होता है ना, वो अमरेला की तरह होता है। अम्ब्रेला शेप का क्रस्ट होता है और बिल्कुल। इसका नाम भी अम्ब्रेला काकाटू है। बिल्कुल ऐसे ही। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो माशाल्लाह जी, एक पेयर नज़र आ रहा है इसमें मकाओ का। बिल्कुल जी एहतिशाम भाई, ये सर जी, पूरा पेयर है? बिल्कुल ये विद डीएनए के साथ पेयर है, रेडी टू ब्रीड वाला पेयर है। एज जो है 6 से 7 साल का पेयर है। और विद डीएनए के साथ है, नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके है। ये जो है ये 8.5 लाख का पेयर मिल जाएगा। 8,50,000 रुपये का पेयर मिलेगा। इसमें गुंजाइश करेंगे या फाइनल प्राइस है? सर जी, इसमें थोड़ी बहुत हो जाएगी, लेकिन ज्यादा नहीं होगी। ज़्यादा गुंजाइश नहीं होगी, थोड़ी बहुत गुंजाइश हो जाएगी, सिर्फ और सिर्फ हमारे व्यूअर्स के लिए। बिल्कुल ऐसे ही। तो माशाल्लाह जी, तकरीबन कितने साल आपने इसकी एज सर बताई है? ये 6 से 7 साल का है। 6 से 7 साल के दरमियान इसकी एज है। और माशाल्लाह जी ब्रीडर पेयर है, मेल टेल फ्लाई ऑल ओके। जी एहतिशाम भाई माशाल्लाह कनौर। जी सर जी, येलो साइडेड किन्नौर का पेयर है, ब्रीडर पेयर है, नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके है। ये पेयर मिल जाएगा 10,000 रुपये का। 10,000 रुपये का पेयर मिलेगा। नेल टेल फ्लाई ऑल ओके वाला पेयर है जी, येलो साइडेड कनौर। जी माशाल्लाह एहतिशाम भाई, सन कनौर का पेयर। बिल्कुल सर, ये सन कनौर का ब्रीडर पेयर है, हाई रेड सेक्टर में है, नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके है। ये पेयर मिल जाएगा 50,000 रुपये का। 50,000 रुपये का पेयर मिलेगा, हाई रेड फैक्टर में, सन किनोर का ब्रीडर पेयर। इसका डीएनए भी है, जी सर जी। विद डीएनए भी इसका अवेलेबल है जी। माशाल्लाह जी, एक और सन किनोर का पेयर जी।
माशाल्लाह आप सर जी, इसको ब्रीडर कह सकते हैं, क्योंकि इसकी एक वीडियो में क्लिप अभी साथ लगा रहा हूँ। ये पेयर अभी फीड करवा रहा फीड भी था। हो रहा था, मीटिंग भी कर रहा है, पेयर फुल रेडी है फीड के लिए। मेटिंग की तो वीडियो नहीं है मेरे पास, लेकिन अभी फीड फीड करवाने होता की हुआ वीडियो पेयर भी मैंने अपने मान। बना ली है, कैप्चर कर लिया। तो माशाल्लाह जी, इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? सर जी ये पेयर जो है ये आपको फुल एंड फाइनल दे दूंगा 50,000 का। ये भी विद डीएनए के साथ है, नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके है। नेल टेल फ्लाई ऑल ओके 100% गारंटी वाला ब्रीडर पेयर आपको बिल्कुल मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 50,000 रुपीज में। जी माशाल्लाह, येलो सैंडेड क्लोर का एक और पेयर थी। जी सर, ये भी बड़ा पेयर है, ब्रीडर पेयर है, नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके है। ये पेयर भी 10,000 का मिल जाएगा। 10,000 रुपए का पेयर मिलेगा जी, नेल टेल फ्लाई ऑल। सर ये येलो विद ग्लोरी का पीस है, विदाउट डीएनए, कोई आइडिया नहीं है मेल है या फीमेल है। ये पीस आपको मिल जाएगा 85,000 का। 85,000 का पीस मिलेगा विदाउट डीएनए। इसका डीएनए नहीं है, हमें नहीं पता मेल है फीमेल है, जो भी है। अगर आप इसका डीएनए करवा के लेना चाहें तो वो आप आपको इसके उसका पीरियड्स पीडीएफ वगैरह ले सकते हैं। बिल्कुल आप लेके जाएं, डीएनए करवा लें, और ये आपको मिलेगा फाइनल 85 का फाइनल। 85,000 का फाइनल। ये सर ये ब्लू गोल्डन का एक पेयर पड़ा हुआ है इसमें, और एक लैटिनो गोल्डन का पेयर पड़ा हुआ है। ये ब्लू गोल्डन का पेयर है सर जी, वो आपको मिल जाएगा 15,000 का, और लैटिनो गोल्डन का पेयर मिल जाएगा 6,000 रुपये का। ब्लू गोल्डियन का पेयर आपको मिलेगा 15,000 रुपए का। बिल्कुल ऐसे ही। बड़ी डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह। बस क्या करें सर, ये ब्रीडर पेयर है ना। ब्रीडर पेयर है, इसका हाँ, रेट यही है या मैं नहीं। कभी कभी सुन रहा हूँ? ये तो आप सस्ते हुए, पहले तो इसके रेट से 30-35 के थे, लेकिन ये जो ब्लू का पेयर है सेपरेट जो है ना वॉलेट का है। मतलब इसमें जो ब्रीड आ जाती है ना, बच्चे पर्पल कलर के निकालते हैं, डार्क मतलब ब्लू आते हैं, तो उस वजह से इसका जरा रेट थोड़ा सही हो गया। और जो इसमें दूसरी बैठा हुआ ये लैटिनो गोल्डन है, 6,000 रुपये का पेयर मिल जाएगा। 6,000 रुपए का पेयर मिलेगा। अच्छा जी माशाल्लाह, काफी देर से तंग कर रहा है ये पेयर, कह रहा है जी मुझे कैमरे में लेके आए। काकाटू, ये कौन सा काकाटू सर ये है? अम्ब्रेला काकाटू का ब्रीडर पेयर है, और विद हिस्ट्री के साथ है, नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके है। ये पेयर फुल एंड फाइनल मिल जाएगा 7.5 लाख रुपए का। 7.5 लाख रुपए का पेयर मिलेगा, फुल एंड फाइनल, नेल टेल फ्लाई ऑल ओके। और माशाल्लाह एक्टिविटी आपके सामने ये पेयर बिल्कुल ऐसे ही है। तो ये माशाल्लाह हैंड टेम्ड है या वाइल्ड है? ये वाइल्ड है जी। ब्रीडर हजरात इस्लाम भाई से रब्ता कर सकते हैं। इस्लाम भाई ने फाइनल प्राइस क्या बताइए? सर 7.5 लाख। 7.5 लाख रुपया फाइनल प्राइस है, या कोई गुंजाइश करेंगे? सर जी थोड़ी बहुत हो जाएगी। अच्छा, अगर आपके पास कोई बंदा अपने बर्ड्स लेके आए, हाँ जी, और उसके साथ एक्सचेंज करना चाहे, एडजस्टमेंट भी हो जाएगी। देखिए कोई बर्ड अपने सेल करना चाहे तब भी हम परचेज करने के लिए तैयार है। ठीक हो गया। एहतशाम भाई अपना नंबर जरा बताएं। सर फोन नंबर जो है 0347 000 6567। 0347 लोकेशन है PWD इस्लामाबाद, कार्गो ऑल पाकिस्तान अवेलेबल है। माशाल्लाह जी, एक और खूबसूरत पेयर। सर जी ये येलो बेग्लोरी का ब्रीडर पेयर है, विद डीएनए के साथ है। ये पेयर मिलेगा 2 लाख रुपए का। 2 लाख रुपए का येलो बेब लोरी का ब्रीडर पेयर मिलेगा जी, विद डीएनए। और माशाल्लाह एक और लोरी का पेयर जी। सर ये बड़ी नायाब लोरी है, ये रोजनबर्ग लोरी का पेयर है। पहले तो फीमेल थी हमारे पास, अब तो माशाल्लाह इसका मेल भी मिल गया है, और माशाल्लाह बॉर्डिंग बहुत अच्छी हो गई पेयर की। तो कहता मेट भी हो रहा है, क्रॉस भी हो रहा है, पेयर क्रॉस की वीडियो भी मिल जाएगी आपको। ठीक हो ये गया। पेयर जो है फुल एंड फाइनल आपको मिलेगा 160 का। 1,50,000 रुपए का पेयर मिलेगा जी, फुल एंड फाइनल। माशाल्लाह माशाल्लाह खूबसूरत पेयर है। पेयर की क्वालिटी देखें, ये गालिबन मेल है जो अभी आ रहा है, और ये फीमेल है जी। ऐसे ही है। ठीक हो गया। और माशाल्लाह जी लोरी यहाँ भी मौजूद है जी। एहतशाम भाई, सर ये एडवर्ड लोरी का पेयर है, ब्रीडर विद डीएनए के साथ है, नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके। ये थोड़ा सा फीमेल ने प्लस किया हुआ मेल ने, और इसके साथ कहता है इनका एक बच्चा भी बैठा हुआ है। बच्चा भी चाहिए तो बच्चा भी मिल जाएगा। बच्चा जो है वो फीमेल है विद डीएनए के साथ। इसको खाली फीमेल लेना चाहते हैं तो फीमेल पट्टी आपको मिलेगी 60,000 की। ब्रीडर पेयर मिलेगा 1,40,000 रुपए का। ब्रीडर पेयर मिलेगा जी 1,40,000 रुपए का। और अकेली आप फीमेल पट्टी लेना चाहते हैं तो वो आपको मिलेगी 60,000 की। इसमें गुंजाइश नहीं, फीमेल में ही है, फीमेल में नहीं होगी, पेयर में गुंजाइश हो जाएगी। और माशाल्लाह माशाल्लाह जी, आजकल जो समझ ले के ट्रेंडिंग में है, वायरल है, बिल्कुल है वो पेयर जी ब्लू सिटी। जी सर जी, ये ब्लू सिटी का पेयर है, नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके, ब्रीडर पेयर और प्लस फर्टाइल पेयर है। इसके साथ बकायदा इसके चिक्स भी आए थे मेरे पास, सेल्फ चिक्स आए थे 3, उनमें से 2 सेल हो गए, एक चिक अभी मौजूद है मेरे पास, वो भी मिल जाएगा आपको। ठीक हो गया। इसकी डिमांड क्या कर रहे सर जी ये पेयर फुल एंड फाइनल 1,25,000 का। 1,25,000 रुपए का फुल एंड फाइनल मिलेगा। शाम भाई की शॉप से 0347 000 6567 PWD इस्लामाबाद,
कार्गो ऑल पाकिस्तान अवेलेबल। और जी माशाल्लाह इत्तेशाम भाई इस पेयर के बारे में बताएं। सर जी इसके साथ ब्लू टर्कवाइज रिंगनेक का मेल है और साथ वॉलेट टर्कवाइज की फीमेल है डीएफ में। ये ब्रीडर पेयर है। ये पेयर फुल एंड फाइनल मिल जाएगा 85,000 का। 85,000 का पेयर मिलेगा जी फुल एंड फाइनल। जी माशाल्लाह इत्तेशाम भाई ये बताएं क्या है? ये सर जी ये CHF है, ग्रीन CHF विद DNA के साथ है। ये दोनों फीमेल्स है। ठीक है जी ये पर पीस मिल जाएगा फाइनल जो 15,000 रुपये का पीस मिल जाएगा। 15,000 रुपए का पीस मिलेगा जी ग्रीन CHF। ठीक हो गया जी। और माशाल्लाह इसके साथ ये भी क्या पड़ा है? सर ये सिंपल ग्रीन रिंगनेक का पट्ठों का पेयर है। ये पेयर मिल जाएगा 7,000 रुपये का। पट्टों का पेयर मिलेगा जी सिर्फ और सिर्फ 7,000 रुपए का। जी इत्तेशाम भाई सर जी ये वॉलेट का पेयर है। DF डबल फैक्टर वॉलेट का पेयर है। नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके और फर्टाइल पेयर है ब्रीडर। ये मिल जाएगा 1.5 लाख रुपए का पेयर मिल जाएगा। 1,50,000 रुपए का पेयर मिलेगा। फाइनल प्राइस है सर जी इसमें भी हो जाएगी थोड़ी बहुत डिस्काउंट, गुंजाइश हो जाएगी जी। 1,50,000 रुपए सिर्फ और सिर्फ व्यूवर्स के लिए। और माशाल्लाह जी येलो रिंगनेक बिल्कुल सर ये येलो रिंगनेक है। ये भी ब्रीडर पेयर है। नेल टेल फ्लाइंग ऑल ओके है। ये पेयर मिल जाएगा 70,000 रुपए का। 70,000 रुपए का पेयर मिलेगा जी येलो रिंगनेक का ब्रीडर पेयर नेल टेल फ्लाई ऑल ओके। माशाल्लाह जी रॉ का एक पीस पड़ा हुआ है। बिल्कुल सर ये राह का ब्रीडर मेल है और फर्टाइल मेल है। ये मेल आपको फाइनल मिल जाएगा 16,500। आपको मिल जाएगा जी रॉ का ब्रीडर मेल एंड फर्टाइल मेल जी 16,500 रुपये। माशाल्लाह जी माशाल्लाह कुछ वाइट पीसेस नजर आ रहे हैं। बिल्कुल सर ये वाइट रिंगनेक के पट्ठों के पट्ठे हैं दोनों विद DNA के साथ दोनों मेल है और साथ ही इसके साथ ब्लू सिटी का एक पट्ठा पड़ा हुआ है ठीक है जिसका पेरेंट्स मैंने आपको पहले भी दिखाया ब्लू सिटी के। जी तो वो जो वाइट वाला पेयर है ये आपको बल्कि वाइट दोनों मेल है ये आपको मिल जाएगा 35,000 के। दोनों मेल मिल जाएंगे और जो ब्लू सिटी का पीस है वो मिल जाएगा आपको 28,000 रुपये का। ब्लू सिटी का पीस 28,000 रुपए का और जो व्हाइट वाले पट्टे हैं दोनों 35,000 के। दोनों पीस 35,000। एक पीस की क्या प्राइस है? सर एक पीस आपको 18,000 का ही मिलेगा। 18,000 रुपए में एक पीस मिलेगा जी विद DNA मेल है दोनों। अगर आप दोनों मेल लेना चाहें तो दोनों ले सकते हैं। माशाल्लाह खूबसूरती देखें जी। व्हाइट कलर की तो वैसे ही अपनी ग्रेस होती है। बिल्कुल जी इत्तेशाम भाई सर जी ये एक कुबाड़ी का मेल है पट्ठा। कुबाड़ी का मेल पट्ठा मिल जाएगा 25,000 रुपये का और इसी के साथ फीमेल है वॉलेट पैलेट टर्कवाइज की फीमेल है। वो फीमेल मिल जाएगी 35,000 रुपये की। ठीक हो गया। ग्रीन रिंगनेक का एक पेयर नजर आ रहा है। बिल्कुल सर ये ग्रीन रिंगनेक का ब्रीडर पेयर है। ये मिल जाएगा 10,000 रुपये का। 10,000 रुपए का ग्रीन रिंगनेक का ब्रीडर पेयर सिर्फ और सिर्फ हमारे व्यूअर्स के लिए। मेल टेल फ्लाई ऑल ओके और खूबसूरत देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। आप इसकी क्वालिटी देखें फीदर क्वालिटी देखें जी जबरदस्त। जी माशाल्लाह शाम भाई ये बताएं जी। सर ये कर्मिनो का डबल फैक्टर का मेल है। व्हाइट रिंगनेक की फीमेल है। ये ब्रीडर पेयर है फर्टाइल पेयर है। ये 60,000 रुपये का पेयर मिल जाएगा। 60,000 रुपए का ब्रीडर पेयर मिल जाएगा जी। क्रिमिनो का मेल है और व्हाइट की फीमेल है जी 60,000 रुपया। बिल्कुल और माशाल्लाह जी एक और खूबसूरत पेयर जी। सर जी ये तो दोनों फीमेल हैं। ब्लू लेसिंग की फीमेल है। जो मर्जी फीमेल ले लें 25,000 रुपये की फीमेल मिल जाएगी। 25,000 रुपए की फीमेल मिलेगी ब्लू लेसिंग। बिल्कुल शाम भाई इनकी एज बताएं। सर जी ये ब्रीडर फीमेल है। ये 3.5 साल फीमेल है। 3.5 साल फीमेल है जी। ब्रीडर फीमेल है माशाल्लाह। जल्दी है तो शाम भाई से रब्ता करें इससे पहले कोई और ले ले जी। माशाल्लाह ग्रीन रिंगनेक का एक और पेयर जी। बिल्कुल सर ये भी ग्रीन रिंगनेक का ब्रीडर पेयर है फर्टाइल पेयर है। बकायदा इससे ब्रीड आई है पिछले साल भी। इसके बच्चे मैंने सेल के इस पेयर के। ये भी पेयर आपको 10,000 रुपये का मिल जाएगा और इसमें मेल जो टॉकिंग भी करता है। मेल टॉकिंग भी करता है जी। ये वाला पेयर आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 10,000 रुपए में। जल्दी से जल्दी शाम भाई से रब्ता करें इससे पहले ये पेयर सेल हो जाए। तो शाम भाई ये बताएंगे। सर जी ये कर्मिनो रिंगनेक के पट्ठों का पेयर है। ये दे दूंगा आपको 28,000 रुपये का पेयर। 28,000 रुपए का पेयर मिल जाएगा जी। क्रिमिनो रिंगनेक बिल्कुल पट्टों का पेयर है माशाल्लाह। इसमें अगर आप देखें तो वो जो कोने में बैठा है उसकी मुझे लग रहा है कि गानी जो जिसे कहते हैं वो बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक हो गया। 28,000 रुपया जी फाइनल प्राइस फुल एंड फाइनल 28,000 रुपया जी पट्ठों का पेयर। जी माशाल्लाह शाम भाई डब भी आपने रखी हुई है। बिल्कुल सर ये क्रस्टेड डब के मेरे पास इस टाइम 2 पेयर मौजूद है विद DNA के साथ है। ब्रीडर पेयर है। ये पेयर फाइनल मिल जाएगा 15,000 रुपये का विद DNA। 15,000 रुपए का क्रस्टेड डब का पेयर मिलेगा विद DNA ब्रीडर पेयर जी। आला क्वालिटी कैच नहीं हो रहे भजन भाग रहे हैं डर रहे हैं आप माशाल्लाह। पहले जो आ गए बस आपने देख लिया वही बहुत है जी माशाल्लाह जी। शाम भाई के पास ये नायाब जो है चूजे चूजे सर ये गोल्डन बर्फ के चूजे हैं।
ये पेयर मिल जाएगा 2500 रुपये का। 2500 रुपये का गोल्डन डक के चूजों का पेयर मिलेगा। अगर आप इंटरनेट पर सर्च करें तो ये बड़े होके काफी बड़ा इनका साइज होता है। बिल्कुल बड़ा साइज होता है और माशाल्लाह बड़े प्यारे लगते हैं, भालू लगते हैं। हाँ जी, ठीक हो गया माशाल्लाह। तो शाम भाई एक दफा फिर अपना नंबर बताएं। सर जी फोन नंबर जो है 0347 0006567। 0347006567। कार्गो ऑल पाकिस्तान अवेलेबल है। और अगर आप इस तरह के खूबसूरत खूबसूरत परिंदे लेना चाहते हैं, जल्दी से जल्दी एहतशाम भाई का नंबर सेव कर लें। अगर अभी गुंजाइश नहीं है तो कल के लिए सेव कर लें। एहतशाम भाई के पास इस तरह के परिंदे हर टाइम अवेलेबल होते हैं। जी व्यूअर्स, इसके अलावा हर किस्म का दाना एहतशाम भाई की शॉप पे मौजूद होता है होलसेल रेट पर। अगर आप दाना खरीदना चाहते हैं तो एहतशाम भाई से रब्ता कर सकते हैं। दाने की कार्गो अवेलेबल नहीं है, अगर ज्यादा लेना है तो हो सकता है एहतशाम भाई आपको रैम खा के भेज दें आपके घर, लेकिन दाना आपको लेने के लिए एहतशाम भाई की शॉप पर आना पड़ेगा। PWD इस्लामाबाद। और हर किस्म का कैल्शियम मेडिसिन बॉक्सेज और पिंजरे भी अवेलेबल होते हैं, केजीज भी अवेलेबल होते हैं एहतशाम भाई। माशाल्लाह जी व्यूअर्स, ये थी आज की हमारी प्यारी सी वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की हमारी वीडियो और ऑफर पसंद आई होगी। वीडियो और ऑफर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो और इस तरह की मजीद अच्छी अच्छी ऑफरें आप तक पहुंच सके और आप इससे फायदा उठा सके। थैंक यू सो मच।